Get in the car. Marked a location. Wait. I got supplies. ब्रो किसी का पास स्कोप है कोई भी नहीं है ब्रो। नहीं है। चलो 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 हम लोग से जा रहे Watch हैं। out. घर में तो कोई नहीं है ना। आड़े ये भाग रहा है पूरा स्क्वाड है भाई फोन बिजनेस चला रहा है देना उसको हाँ बच्चा ब्रो बच्चा। Enemies ahead. ये पार हुआ कश करे क्या उनके पास हेल्थ होगी नहीं। Switch vehicles. 4 नंबर थे हाँ भाई 4 नंबर थे डाया तरफ से उसको Marked a location. 4 2 5 होगा। कहाँ पड़े बात Enemies ahead. Marked a location. भाग रहे हैं भाई तो। Enemies ahead. इधर वाले बच्चे कहाँ गए
चार कौन है अगले बंदे यार किधर गए बॉल किधर गए बॉल Enemies ahead. Help! Enemies ahead. मेरे अंदर आगे लगता एक नंबर होल्ड कर Excellent work. है मैं शेयर कार्ड में जा रहा हूँ वापस खेलने के बोला Watch out. कोई स्कोप है भाई कोई स्कोप है तो देना यार तुम्हारे वो उस वाले बंदे को मारो उस वाले बंदे को मारो चलो ब्रो इसके लिए Marked a location. ये उधर Watch जा रहा out. है इधर से आ रहा है फर्स्ट शॉट क्लियर कर उसको क्लियर कर देख जा रहा है दो बंदे देखे उधर Watch जा out. लौंडा सामने घर में ठीक है कौन से घर में ये इसमें एक लौंडा Marked a location. दो बॉडी खाया उसने M24 का और पिक दे M24 दे ले आ जाओ मेरे को दूसरी कोई गन दे दो SMG चलेगी SMG नहीं कोई AR दे साले हाँ ले फिर स्कार भी आ जा एक एमो मेरे को स्कारल के एमो दे दे बस अच्छा ले फिर ये ले रुक और देता हूँ नहीं काफी है सिर्फ अबे मेरे पास अब गन ही नहीं है तो मैं क्या करूँ एमओ तो देता बे इसका अरे ये ले स्कारल ले ammo दे। चल रोक दे कैंप है यहाँ पे गाड़ी खड़ी है Marked a vehicle. किसको मार रहा है यार बता के मारना किसको मार रहा है भाई डाल दिया बहुत था बहुत को मारने के लिए मतलब ड्रॉप पे गए वापस यहीं से आएंगे सामने फाइट हो रहा है जल्दी आओ अबे जल्दी आओ ना कवर चाहिए इधर ओपन में लौंडे लड़ रहे हैं इधर ओपन में लौंडे Marked a location. बहुत बढ़िया रुक अरे रुकना यार तुम
सामने बंदे आ गए। दो स्क्वाड है यार, मारो मत, क्या कर रहे हो? सामने बंदे हैं, सामने बंदे हैं। मारोगे वहाँ पे नौका है। अब गाड़ी लेके मत जाओ, रुक जा। M249 ना, दो स्क्वाड है, बीच में पीछे जाएंगे, रुक I'm जा। out. Need ammo. गाड़ी में सब लोग गाड़ी में अपना से 1 2 3 को। अबे कौन रह गया? बैठो ना। Marked a location. I'm out. Need ammo. दे देंगे भाई। ये खत्म, एक स्क्वाड हो रहा है अभी। अमन तू गलत जगह बैठा है, देख पहले बता रहा हूँ। Marked a location. भाई ये Marked a location. Marked a location. कौन से शेक पे? लकड़ी वाले शेक पे ना, पता है मेरे को। कौन सा नॉक हुआ? Marked a location. Location. एक और बाकी है अभी। चलो घुसते हैं। चल इसके अंदर बंदा है अभी। नेड मारेगा, जल्दी मारो उसको, नेड मारने से पहले। मूव कर दो, फिर यही मारो। जोन चल रहा है अपने ऊपर, वाला जोन है। किधर से जाए पहले ये बता। कहीं से भी चलो यार, कवर ववर। 4 बंदे बाकी है। ऊपर वाले कितने थे? ऊपर वाले 2 ही थे ना? 4 हैं, 4 हैं। ऊपर तो 2 ही थे यार। मैं जोन में हूँ। नीचे पत्ता लतीला लगाया है। हैं? शीशे में। हाँ बोल। हाँ सब कुछ हो गया यार। बीच में ताला लगा। आज शीर कर जल्दी से। छत पे नेड मार सकता है क्या राज? मैं मारता हूँ नेड ही, अपने तो ना मार दे ध्यान से। पीछे लौंडा। अबे रायुष उधर लौंडा, तू उधर ही लेट रहा है। राज में कोई आके जल्दी आ। यार करो, एक बंदा जो करो। 3 नंबर कर सकता है। राज पीछे है ना? वो तो घुस गया अंदर। 3 नंबर छत पे बंदा है देख। 3 नंबर याद कर पहले आ।
अबे राज 3 नंबर आजा भाई। अबे वो देख साफ दिख रहा है मुझे यहाँ से। Marked a location. Marked a location. 3 नंबर आजा। मत कर। क्या भाई 2 बंदे अंदर है। सब लोग आ जाओ तो रेस्ट करो यारो। आ जाओ भाई। अबे रिवाइव डाल। नीचे आ नीचे आ नीचे आ नीचे आ नीचे आ कह रहा हूँ नीचे आ। अबे यार